हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। तो भाई आज के इस वीडियो में हम आपको दिखाने वाले हैं रिएक्शन। और अभी मैं फिलहाल चल रहा हूँ भाई इस्लामपुर। और आज हम लोग जहानाबाद नहीं जा रहे हैं, आज हम लोग जा रहे हैं भाई इस्लामपुर। यहाँ से मतलब हमारे घर से लगभग 17 या 18 किलोमीटर होगा। तो अभी हम लोग चल रहे हैं वहाँ। कुछ काम था मुझे, तो मैंने सोचा कि भाई लगे हाथ वीडियो भी शूट हो जाएगा, तो इसलिए अभी हम लोग चलते हैं भाई। और आप लोग दिखाते हैं रिएक्शन, और आप लोग भाई वीडियो बने रहना। और हमारा जो मोटो ब्लॉग सेटअप है वो रेडी हो चुका है, तो चलते हैं अभी फटाक से इसको पहनते हैं और स्विच करते हैं भाई मोटो ब्लॉग सेटअप पे। तो ऑल डन है गाइस। और ये रहा हमारा बाइक, इसको आज धुलवाना भी पड़ेगा। बाकी देखते हैं, इधर से आएंगे, समय मिलेगा तो ठीक है। अभी देखो सभी का रिएक्शन बहुत खतरनाक आ रहा है भाई। क्या भैया ठीक है? क्या चीज़ है जी क्या चीज़ है? ये ऐसे हम लोग वीडियो बनाते हैं यूट्यूब पर। यूट्यूब बना। हाँ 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 हाँ। और कुछ कहना चाहिएगा? क्या बोले? कुछ अपने तरफ से लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट, शेयर। वो बहुत अच्छा है। भैया मतलब आगे जितना सोच करिए उतना आगे बढ़िएगा। जी जी, मतलब कोई दिक्कत नहीं है। चलिए। हेलमेट लगा के चल ही रहा है, क्या प्रॉब्लम है? जी चलिए ठीक है। चलिए दोस्तों, अभी शुरू करते हैं हम अपना राइड और आपको दिखाते हैं मस्त मस्त रिएक्शन। बाकी एक पहला तो रिएक्शन इधर से ही आ गया भाई लोगों का। चलो चलिए गाइस, निकल गए हैं अभी। हाँ मतलब ऑलमोस्ट बहुत दिन हो गए हैं कि भाई मुझे ऐसे मोटो ब्लॉग करते हुए। और आप लोग कमेंट में बताना कि कैसा क्या मतलब सीन आ रहा है भाई, सही आ रहा है, क्वालिटी वगैरह ये सब आपको मतलब थोड़ा कमेंट किया करो भाई, ताकि हम लोग थोड़ा उसको इम्प्रूव करें जो आपको दिक्कत लगता है। कभी कभी क्या होता है कि मैं भाई विदाउट लेंस को क्लीन किए हुए वीडियो शूट कर लेता हूँ, तो उसमें थोड़ा दिक्कत हो जाता है। बट मैं कोशिश जहाँ तक करता हूँ कि मेरा वीडियो जो है वो क्लियर बने और एकदम तगड़ा बने। बाकी फिलहाल तो अभी चलते हैं और दिखाते हैं आप सभी को। ये देखो भाई, भाई साहब इस समय जो गैस वाला जो चल रहा है ना शॉर्टेज, उसके कारण भाई मतलब सभी जगह पर बहुत भीड़ है भाई सिलेंडर का। खाली सिलेंडर लोग ले लेके आ रहे हैं और उनको नहीं मिल पा रहा है। चलो बाकी आप लोग बताओ गाइस कमेंट में कि आपको किस टाइप का वीडियो ज़्यादा अच्छा लगता है देखना, ऐसे रिएक्शन टाइप का या फिर चैलेंज और नॉर्मल सा ब्लॉग। कमेंट में जरूर से बताना, ताकि हम लोग को मतलब आप लोग जब बताओगे तभी तो हम लोग जानेंगे भाई कि किस टाइप का वीडियो आपको मतलब पसंद है, आपको देखने में अच्छा लगता है भाई इस टाइप का वीडियो, तब तो बनाएंगे वैसा वीडियो यार, है ना गाइस? तो बताओ थोड़ा। और बस हम लोग कोशिश करेंगे उस टाइप का वीडियो बनाने का। बाकी फिलहाल अभी चलते हैं। एक्चुअली क्या है ना कि वहाँ मतलब हर सप्ताह मुझे काम रहता है कुछ, तो इसीलिए जाना पड़ता है। और मतलब हर सप्ताह तो मैं नहीं जाता हूँ, कभी कभी ही जाता हूँ, तो इसीलिए जा रहे तो सोचे कि एक ब्लॉग ही शूट कर लेते हैं, क्योंकि ऑलमोस्ट भाई आधा टाइम हमारा वहीं निकल जाता है। ये देखो अभी सामने से भी खतरनाक रिएक्शन आया भाई। चलो गाइस, यहाँ पर भी देख, अरे क्या कर रहे हैं भाई? ध्यान कहाँ है, ध्यान कहाँ है? ध्यान कहीं और है, चल कहीं और रहे हैं। यहाँ पर भी रिएक्शन ठीक ठाक आया भाई। तो आप लोग कमेंट में बताना गाइस किस टाइप का वीडियो आपको चाहिए, ऐसा रिएक्शन वाला या फिर ब्लॉग या चैलेंज। तो हम तो भाई तीनों चीज बनाते हैं मस्त एकदम अपने चैनल पे। और भगवान की कृपा से अगर सही चीज हो गया तो फिर उसके बाद हर एक चीज का दूसरा चैनल रहेगा। और थोड़ा क्या होता है ना गाइस कि मैं अकेले हूँ, तो फिर एडिटिंग वगैरह में थोड़ा प्रॉब्लम हो जाती है। एडिटिंग वगैरह में टाइम से नहीं कर पाता हूँ। मतलब अपना जो एक वीडियो है ना वो मैं कर लेता हूँ, लेकिन तीन तीन चैनल के लिए तीन वीडियो करूंगा तो फिर मेरे मतलब सोने का जो समय है वो मिलेगा नहीं मुझे। मतलब सोना होगा नहीं मेरे को, मतलब है ना, बिना सोए काम करते रहना लगातार तो फिर बेकार है भाई। एक चैनल पे तो अभी ध्यान दो, अगर वो ग्रो करेगा तो फिर देखेंगे आगे, दूसरा चैनल बनाएंगे, तीसरा बनाएंगे। भाई का रिएक्शन खतरनाक। चलिए
और ये गाइस हाईवे निकल रहा है शायद से कोई, तो ये देख सकते हो पूरा इधर इधर तक गया हुआ है। ये कोई नया हाईवे आ रहा है उधर से। मतलब ये तो है गाइस कि अब ना रोड का कोई दिक्कत नहीं है, कहीं भी जाना हो मस्त एकदम बाइक चाहे कार निकालो और चलते रहो यार। बहुत सही हो गया लेकिन रोड अब पहले से बहुत सही। पहले तो क्या था कि आप 40 भी चल लो ना तो बहुत है बहुत। इस वाले रोड पे ही बता रहा हूँ, मतलब जहां तहां गड्ढे दिखते आपको, जहां तहां जो है वो पैच रहता, मतलब बहुत दिक्कत था भाई पहले। अब तो फिलहाल बहुत सही हो गया है गाइस। उनमें क्या, चलो गाइस अभी हम लोग पहुंच चुके हैं इस्लामपुर, और ये रहा भाई यहाँ का डिज्नीलैंड मेला, जो कि फिलहाल तो लगता है कि लगा हुआ ही है अभी भी। प्लान हमारा बना था लेकिन हम लोग नहीं आ पाए थे कुछ कारण की वजह से, बट आएंगे कभी ना कभी तो। भाई साहब रिएक्शन तो खतरनाक आ रहे हैं। गाइस कमेंट में बताओ भाई कैसा लग रहा है वीडियो। ये रहा भाई यहाँ का काली स्थान, मतलब काली माता का मंदिर सामने में बहुत ही बड़ा सा। और बस पहुंच गए हैं अभी। फिलहाल एक काम है यहाँ पे, देखते हैं भैया का रिएक्शन देखो। भाई जाम ही यहाँ पर बहुत ज्यादा रहता है इस्लामपुर में ना, यही एक दिक्कत है, बाकी सब सही है। मैं आधे वीडियो में तो यही बोल रहा हूँ भाई सभी का रिएक्शन एकदम खतरनाक आ रहा है भाई। यहाँ पर तो मुझे कुछ काम है थोड़ा सा, तो मिलता हूँ आपसे थोड़ी सी देर में। अभी हमारा जो काम है वो हुआ नहीं, लेकिन फिर भी आगे जो हमारा एक और काम है उसको निपटा के आते हैं पहले तो। चलेगा भाई, चलो। वाह क्या मुस्कुराहट है। चलो बैठो। बाकी गाइस अभी फिलहाल हम लोग आ गए हैं इस्लामपुर का जो मेन मार्केट है, मतलब मेन मार्केट तो नहीं बोल सकते हैं, इसको बोलेंगे हम लोग मेन रोड। हाँ 1 मंथ नहीं हुआ है, मतलब 10 दिन 15 दिन होली के टाइम में हुआ था। रिएक्शन तो ठीक आ रहा है भाई। इधर भी देखो रोड क्या है, रोड नहीं है ये है। नहीं बोल सकता। अरे भाई साहब ऐसे पे कौन चढ़ाएगा, देखो इनका इंजन टकरा गया भाई, इनका इंजन टकरा गया। देखो कुछ दूरी पे रोड सही, कुछ दूरी के बाद यहाँ पर देखो वापस से सेम कंडीशन, तो यही थोड़ा सा जो है वो सही नहीं है। बाकी देख रहे हो गाइस, और ये रहा भाई यहाँ का स्नातक कॉलेज। तो यहाँ पर भी भाई अभी कुछ एग्जाम वगैरह शायद चल रहा है। मोटी जान मोटो कैसा दिखा लो कोई मारे जैसा, भीड़ में दिखे अलग चमक ऐसी, चोरी चिल्लावाई पैसा। चलिए दोस्तों फिलहाल पहुंच गए हैं, बट यहाँ पर जाम लगा हुआ है, ये देखो। भाई कैसे निकलेगा। मतलब वो अलग ही लेवल का बंदा था। चलो गाइस पहुंच चुके हैं अभी डेस्टिनेशन पे, और यहाँ पर अच्छा रेलवे क्रॉसिंग है गाइस, इसीलिए जाम है। तभी तो कहें ये देखो ट्रेन वगैरह जा रहा है, तो इसीलिए यहाँ पर थोड़ा जाम लगा हुआ है। चलो फटाक से अपना काम निपटाते हैं और मिलते हैं फिर आपसे। और यहाँ पर देखो बहुत नीचे में भाई हो बाबू आप क्लियर कर लो यार, नहीं नहीं आप क्लियर कर लो, बहुत हो गया यार। कुंदन नीचे नीचे। चलो दोस्तों फिर से आ चुके हैं, और सेटअप पे काम जो था हमारा कंप्लीट हो गया है, और फिलहाल अभी निकलते हैं। चलो
जाना मुझे टुम टुम टेड़ा ऐसा ऐसा एकदम गड्ढा रहता है ना, क्या बताएं। रिएक्शन पे रिएक्शन में ले जा रहे हैं यहाँ पे। दोस्तों आप लोग कमेंट में बताना कि मुझे आगे जो हैट है वो लगवाना चाहिए या नहीं। मैं सोच रहा हूँ ब्लैक कलर में लगवाते हैं भाई, देखते हैं कैसा क्या लुक आता है। और रिएक्शन तो खतरनाक आ रहे हैं भाई साहब। चलो वो वाला हैट में लगवाऊंगा यार, कभी तो मिलेगा, अभी आज नहीं मिल रहा, कल नहीं मिल। ये बाबा हमारे यहाँ ऐसा ही होता है। काहे लगे बीच रोड पर आ जाते हैं बताइए। ये किसका टमाटर गिर गया हो। यहाँ पर तो एक काम है गाइस, जो मैं बताया था आपको, हुआ नहीं था वो वाला काम, तो देखते हैं। मम्मी रे, बाप रे, अभी कहाँ है भैया का रिएक्शन खतरनाक आया। चलो गाइस काम हो चुका है, अभी निकलते हैं। चलो भाई बैठो बैठो, अंकल का रिएक्शन खतरनाक आया। हो गया ना भाई, चलो निकलते हैं दोस्तों और चलते हैं अभी फिलहाल घर पे। भैया का रिएक्शन भी खतरनाक आया दोस्तों। भाई वीडियो जो है ना एडिट करने में हालत खराब हो जाता है, तो प्लीज यार एक लाइक कमेंट एंड शेयर जरूर से कर देना, ताकि ये जो हम एडिटिंग करते हैं इसका कुछ बेनिफिट मिले हमें, और बस ऐसे ही वीडियो बनाने का जो है मोटिवेशन मिलते रहे। आप लोग से यही विनम्र विनती करते हैं, प्लीज एक लाइक एक सब्सक्राइब और एक शेयर जरूर से कीजिएगा। बाकी आप लोगों ने सब्सक्राइब कर रखा है तो कमेंट कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा और वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, ताकि और किन्हीं को जो है हमारा वीडियो देखने के लिए मिले। बाकी तो फिर हमारे भाई बाप रे, ये जो धूल था ये कहाँ से आ रहा था? ये नया वाला जो हाईवे बन रहा है वहां से आ रहा था। अच्छा, मुझे तो पता ही नहीं था। हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। चलिए क्या बोलूं क्या अब मैं इस पे, मैं कुछ बोल ही नहीं सकता। इंडिकेटर ना देवे आवा हवा मुड़ गेलो ऐसे ही। क्या भैया ठीक है? ले जाना मुझे टुम टुम टेड़ा। चलो दोस्तों, चलिए दोस्तों, अब यहाँ से हमारा घर जो है तो सही लगे थोड़ा। देखते हैं कौन है भाई। तो गाइस देख सकते हो अभी हमारे काका जी मिल गए हैं, एकदम मोबाइल चला रहे हैं भैया। ये क्या हाल है ना? और सब बढ़िया ना? खाना वाना हो गया सर? और कोई दिक्कत है कोई प्रकार के? ना ना सब बढ़िया है ना? गए थे, थोड़ा काम था। आप बताइए है? सवारी आओ। सुनिए ना, एक चैलेंज कर लेंगे, टोटो दीजिएगा एक दिन लगी। जैसे कुछ है ना कि क्या हम टोटो से पटना जा सकते हैं?
गलती है, मतलब कि इसी टाइप का कुछ चैलेंज रहेगा, 24 घंटा लिविंग इन टोटो। मिलेगा है, मिल जाएगा। तो सवारी खोज रहे हैं, बताइए बैठा रहता सवारी आवेगा। हाँ, ये कटौती करा थी, देखा ही। ये रहा भाई हमारा सीक्रेट लोकेशन वाला रास्ता, और इसके बारे में ना मुझे बहुत ही खतरनाक चीज़ पता चला है। अगर आप लोग चाहते हो कि भाई इसका जो रहस्य है मैं आपको बताऊं, तो फटाक से इस पे कम से कम 100 लाइक्स तो होने चाहिए भाई। वो अगर ज़्यादा हो गए तो और भी ज़्यादा अच्छी बात है, लेकिन अगर 100 लाइक्स कराते हो तो मैं यहाँ के बारे में आपको बताऊँगा। सही है। और मैं ये सोच रहा हूँ कि अभी बाइक भी वॉश कर लेते हैं दोस्तों। भैया का रिएक्शन तो खतरनाक आ रहा है, यहाँ पर ट्राई करते हैं। अरे भाई ये देखो, ट्रक का पहिया देख रहे हो कैसे नच रहा है, अरे तेरी के। थोड़ा जूम करें, ये देखो भाई साहब। ना धुल जाएगा, धुलवाना है ना। तो अभी इस वाले कोचिंग सेंटर पर तो हमारा बाइक वॉश नहीं हो पाया। कल हम लोग निकल गए हैं नेक्स्ट कोचिंग सेंटर की ओर। ये रहा, धुलवाते हैं। कोई है नहीं, रुक जाओ। अभी आ चुके हैं धुलवाने के लिए अपना बाइक, और ये रहा। फटाक से अभी चालू करते हैं, मोटर धुलवाते हैं। चालू कर भाई। अरे यहाँ पर है स्विच वहाँ पीछे, ये वाला पाइप लगता है नया जुटा है ना, वो वाला भाई ऊपर देखना ऊपर भाई। इंजन में से देखो धुआं कितना खतरनाक आ रहा है भाई साहब। तो दोस्तों फिलहाल अभी हम लोग यहाँ पर रुके थे थोड़ा सा फोटो शूट करने के लिए। और भाई क्या क्रेजी रिएक्शन आ रहा है भाई, सभी के है ना कुंदन भाई, खतरनाक रिएक्शन आ रहा है। क्या भैया ठीक है, बढ़िया, वाह क्या मुस्कुराहट है। चलिए ठीक है। चलो दोस्तों, मैंने ना थंबनेल के लिए और फोटो सेट के लिए भाई ये वाला इसका कुंदन का फ़ोन लगा रखा था। क्या हाल है भैया? फिलहाल अभी निकलते हैं भाई घर के लिए। क्या भैया? यूट्यूब वीडियो। तो चलो दोस्तों, अभी हम लोग चल रहे हैं घर पे, और कैमरा को करते हैं यहाँ पर बंद, क्योंकि अभी गाँव में एंटर करने वाला हूँ मैं।